like, share, subscribe and press the bell icon for Unchi Awaz India. नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। कर्नाटका स्टेट हज कमेटी के दफ्तर तिरुमिनाहल्ली हेगड़े नगर में वाक़े हज भवन में आज शाम अचानक आग लग गई। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है। सेकेंड फ्लोर पर वाक़े ऑडिटोरियम की तामीर के मौके पर बताया जा रहा है कि अचानक आग लग गई। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड अमले के अलावा पुलिस जवान और मकामी जवानों की मुसलसल कोशिशें जारी हैं और आग पर काबू पाने की कोशिशें जारी हैं। पुलिस अमला और एम्बुलेंस की भी काफ़ी तादाद यहाँ नज़र आ रही है और लोगों की जानिब से ये भी चेमोगियाँ जारी हैं कि हज कमेटी में गुज़िश्ता दिनों जिस तरह के घपले मंजर पर आए थे, कहीं उसी सिलसिले की ये साजिश न हो। बहरहाल जो कुछ वजूहात बताई जा रही हैं, तहकीकात में बातें सामने आएंगी और आग लगने की असल वजह उसी वक्त वाज़ेह हो सकती है। यहाँ कुछ झलकियाँ भी पेश की जा रही हैं जो आग लगने के मौके पर नजर आईं। चलिए जानते हैं इस सिलसिले में मजीद क्या बातें सामने आती हैं। अगली रिपोर्ट में आपके सामने वाज़ेह होंगी कि हज कमेटी में गुज़िश्ता दिनों जिस तरह के घपले मंजर पर आए थे, कहीं उसी सिलसिले की ये साजिश न हो। बहरहाल जो कुछ वजूहात बताई जा रही हैं, तहकीकात में बातें सामने आएंगी और आग लगने की असल वजह उसी वक्त वाज़ेह हो सकती है। गुज़िश्ता दिनों जिस तरह के घपले मंजर पर आए थे, कहीं उसी सिलसिले की ये साजिश न हो। बहरहाल जो कुछ वजूहात बताई जा रही हैं, तहकीकात में बातें सामने आएंगी और आग लगने की असल वजह उसी वक्त वाज़ेह हो सकती है। नाजरीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंचे। शुक्रिया।